सिरप के बारे में, जो कि बहुत ही अच्छा कफ सिरप होता है और स्पेशली ये डायबिटिक पेशेंट के लिए तो अच्छा होता ही है। तो इसमें क्या-क्या मेडिसिन है हम जान लेते हैं। इसमें 3 तरीके का मेडिसिन का कॉम्बिनेशन है, टर्बिटोलिन सल्फेट, ब्रोमोहेक्सिन और गुआइफेनेसिन और एस्कॉरिल एसएफ सिरप जो कि 100 ml का कंटेनर में आता है। ये जो सिरप है एक्चुअली जिसका कफ हो और कफ के साथ-साथ म्यूकस जमा होता है, उस पेशेंट के लिए ये सिरप बहुत ही खास काम करने वाला है। इस मेडिसिन का एमआरपी बोले तो अभी 135 रुपीस 135 में आता है और ये प्रोड्यूस कर रहा है ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड। यूजेस के बारे में बोले तो ये एक तरीका का एक्सपेक्टोरेंट होता है जो कि कफ के साथ-साथ जो म्यूकस होता है वो म्यूकस को बाहर निकलने में मदद करता है।